ये इसमें डाल रहा है और ये जो मशीन है ये आगे जहाँ तक चाहिए वहाँ तक ये लेकर जा रही है। ये जो गाड़ियाँ हैं ये असीरी शिरके की हैं। ये तकरीबन 30 से 35 किलोमीटर से आए हैं। इसके अंदर पानी की टैंकी भी होती है जो इसको धोने और साफ़ करने के लिए होती है। ये सामने वो पानी की टैंकी है। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है जी आप सब खैर खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। आज मेरे पीछे आप देख रहे होंगे ये गाड़ियाँ आई हैं यहाँ पर लेंटर करने के लिए। ये गाड़ी अभी लोड करके आई है और ये गाड़ी खाली कर रही है। ये जो मिक्सचर है ये इसमें डाल रहा है और ये जो मशीन है ये आगे जहाँ तक चाहिए वहाँ तक ये लेकर जा रही है। ये जो मशीन होती है ये होती है 4 मंजिल, 5 मंजिल, 10 मंजिल, जितनी आपको ज़्यादा चाहिए। लेकिन यहाँ पर इतनी बड़ी बिल्डिंगें नहीं हैं तो मेरे ख्याल में ये 4 से 5 मंजिल की होगी। ये जो गाड़ियाँ हैं ये असीरी शिरके की हैं। ये तकरीबन 30 से 35 किलोमीटर से आए हैं। अच्छा, ये गाड़ियाँ जब तैयार होके आती हैं इनमें सीमेंट, रेत, बजरी, पानी सब मिक्स करके लेकर आते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा, अगर 15-20 किलोमीटर से 30 किलोमीटर से ज़्यादा होगा तो ये फिर पानी यहाँ पर आके पहुँच के फिर डालेंगे इसमें पानी। ये कुछ इनका सिस्टम होता है। अगर ज़्यादा ये जो मसाला सा बना होता है अगर ज़्यादा गर्म हो जाए तो भी ये फेल, जो इंजीनियर हैं वो फेल कर देते हैं। लेकिन ये मेरे ख्याल में तकरीबन 30 किलोमीटर है। तो ये हमने देखा था पहले कि जो कुबरियाँ बनाते हैं, पुल बनाते हैं, उनकी गाड़ियों में हम लोग पानी डालते थे। जब हम लोगों ने उनसे पूछा है कि आप लोग वहाँ से पानी आप डलवा कर क्यों नहीं आते हो, तो कहने लगे कि यहाँ पर जब हम लोग पानी वहाँ से डाल कर लेकर आएंगे तो ये मसाला ज़्यादा गर्म हो जाएगा तो फिर ये इंजीनियर जो हैं वो फेल कर देंगे। इस बंदे को ऑपरेट करने के लिए, इस मशीन को ऑपरेट करने के लिए रिमोट कंट्रोल है। ये बंदा आपके सामने देखें, उसने रिमोट लगाया हुआ है।
अच्छा, इस मशीन के जो पुराने मॉडल हैं वो यहाँ पर बैठ के या दूसरे स्टेप के ऊपर बैठ के उसको ऑपरेट करते थे ना सामने से। तो अभी थोड़ा अरसा हुआ है, शायद 5 साल से ऊपर हो रहे हैं, फिर इन लोगों ये नया सिस्टम आ गया है रिमोट कंट्रोल के, उससे कंट्रोल करते हैं। इसके अंदर पानी की टैंकी भी होती है जो इसको धोने और साफ़ करने के लिए होती है। ये सामने वो पानी की टैंकी है। ये देखें आप, ये गाड़ी धो रहे हैं क्योंकि वापस जाने तक ये जम जाएगा, तो इसलिए यहाँ से ये धो कर जाएंगे। और ये पानी भी इसीलिए स्पेशल होता है। ये जो ऊपर पानी की टैंकी है उससे ये धो रहे हैं। अच्छा, बड़े शहरों में तो ये आम हो चुका है, लेकिन छोटे शहरों में या गांव देहातों में
ये जो मिक्सचर होता है, जो सब कुछ मिक्स करके लेकर आते हैं, ये महंगा पड़ता है। ये सऊदी लोग को समझ लें कि अगर एक जगह में 100 रियाल ख़र्चा हो रहा है तो इससे 150 रियाल होगा। लेकिन ये जो बिल्डिंग बन रही है, इनके पास रेत बजरी सीमेंट उतारने के लिए जगह नहीं है, तो इसलिए ये लोग तैयार ये लेकर आ रहे हैं। ये ड्राइवर जो है फ़िलिपीनी है। तनख्वाह इनकी तकरीबन 1800 से 2200, अगर बहुत ही कोई पुराना हो तो 2500 रियाल तक होगी, जो अच्छी तनख्वाह है। ये रिमोट कंट्रोल पकड़ा हुआ है उन्होंने जी, और इसको ऑपरेट कर रहे हैं। मेरे ख्याल में इसकी गाड़ी में पानी ख़त्म हो गया है, लेकिन गाड़ी इसने धो ली है।
पानी इसका ख़त्म नहीं हुआ है, खुद ही इसने बंद किया हुआ था। उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो तक दीजिए इजाज़त, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।